तो गाइस आज HP का 1005 प्रिंटर है। इसमें क्या समस्या सारा कुछ आप लोगों को इस वीडियो में ठीक है। कंट्री मूविंग कर रहा है, साउंड इसमें बराबर आ रहा है, तो कैसे को चेक करेंगे सारा कुछ आप लोगों को इस वीडियो में। तो हेलो दोस्तों, नमस्कार भाई, स्वागत है आपका आज फिर से एक और वीडियो में मिस्टर बिस्ट टेक्निकल हमारे चैनल पर। भाई स्वागत है आपका, ठीक है। तो चलिए भाई, हमारे पास 1005 ये प्रिंटर है। क्या इसमें समस्या है आपने पहले इसको देख लिया होगा, ठीक है। ऑन करते ही तो शुरू में भाई जो आपने जो क्लिप देखी है वही इसमें साउंड है, ठीक है। अब कैसे साउंड को हम ठीक करेंगे आज, ये क्यों आ रहा है, कहाँ से आ रहा है, ठीक है, क्या इसका रीजन था, सारा कुछ आप लोगों को इस वीडियो में देखने के लिए मिलेगा दोस्तों। तो भाई अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें और बेल आइकन को भाई जरूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके दोस्तों। तो चलिए भाई, कुछ इस तरह से हमारे प्रिंटर दिख रहा है इसमें, ठीक है। ये क्या है, कंटिन्यू घूमता रहता है। जैसे पहले इसमें साउंड आता है, साउंड आने के बाद कंटिन्यू घूमता रहता है, रुकता नहीं है। तो आज सारा कुछ इस वीडियो में हम आप लोगों को क्लियर करेंगे, ठीक है। तो प्रिंटर को खोलने की मैंने काफ़ी सारी वीडियो चैनल पे बना रखी हैं कि कैसे प्रिंटर को ओपन किया जाता है, लेकिन फिर मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ भाई सबसे पीछे यहाँ स्क्रू होते हैं इसके दोनों स्क्रू हमें यहाँ से ओपन कर देना दोस्तों इसके। ये देख लीजिएगा, यहाँ से मैंने स्क्रू इसके ओपन कर दिए। तो यहाँ पे इसका ऊपर एक लॉक होता है और एक लॉक इसका यहाँ नीचे को होता है, ठीक है। तो दोनों हम पुश करेंगे तो हमारा साइड का कवर जो है निकल के बाहर को आ जाएगा दोस्तों। तो भाई ये सेम प्रक्रिया हमें जो है कि दूसरे साइड भी अपनानी है, ठीक है। ऊपर का लॉक खोलना है और उसके बाद नीचे एक लॉक होता है, वो भी हमें यहाँ से पुश करके और ये वाला साइड का कवर भी हमारा निकल के बाहर आ जाएगा दोस्तों। तो ये देखो दोस्तों, यहाँ पे प्रिंटर हमारा आधा मतलब यहाँ कम से कम थोड़ा खुल चुका है, 2 ढक्कन इसके खुल चुके हैं। अब इसके बाद हमें क्या करना है दोस्तों, इसकी जो हमारी डिस्प्ले केबल है और हमारी स्कैनर की केबल है, इसको हम यहाँ से डिस्कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। हमने कर दिया। अब दोस्तों हमें ऊपर के दोनों इसके हिंज वाले लॉक जो होते हैं, जो दोनों हिंज इसके लगे ऊपर, ये लॉक हमें यहाँ से प्रेस करके बाहर को खींच देना, ठीक है। ये देख लीजिए, यहाँ पे हल्का सा आप पुश करेंगे तो ये निकल के यहाँ पे बाहर को आ जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये वाला लॉक हमने निकाल दिया। तो भाई ये क्लाइंट जो हमारे बगल में भी यहाँ पर खड़े दिख रहे हैं, ये निसर का प्रिंटर है और नोएडा से आए हुए हैं, ठीक है। तो इनके प्रिंटर में ये समस्या थी, तो भाई आज इन्हीं के सामने हम इसको ठीक करके दिखाएंगे। तो ये देख लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पर मैंने स्कैनर का टॉप कवर यहाँ से निकाल दिया एकदम, ठीक है। अब निकालने के बाद दोस्तों हम इसके सारे जितने छोटे मोटे ढक्कन होते हैं सारे फटाफट से इसको निकालते हैं और फिर सर के सामने, सर यहीं पर खड़े हैं, देख रहे हैं सामने कि कहाँ से दिक्कत आ रही थी, क्योंकि काफ़ी परेशान थे वो, ठीक है। जब भी मशीन ऑन कर रहे थे कि प्रिंट वो ले नहीं रहा था और ये क्या है, थोड़ा ऑन करने के बाद मशीन थोड़ा सा साउंड करती है, उसके बाद कंटिन्यू चलती रहती है दोस्तों, ठीक है, रुक नहीं रही थी यहाँ पे। तो सर भी यहाँ पर सामने खड़े हैं, अभी चेक करें, तो उनके सामने मैं इनको खोल रहा हूँ कि भाई उनको बता रहा हूँ कि क्या इसमें समस्या है और कैसे उसको मैं ठीक कर दूंगा अभी, ठीक है। तो भाई हमें यहाँ से इसका बैक पैनल इसका निकाल देना कुछ इस तरह से, ध्यान से देख लीजिएगा आप लोग यहाँ पे। इसके बाद हम ऊपर का कवर इसका निकाल देंगे, ठीक है। ये निकल गया हमारा सारा कुछ, हमने इसमें निकाल दिया। अब हमारे यहाँ पे 2 स्क्रू भी एक साइड में, 1 2 ये हैं, 1 2 ये हैं, ठीक है। तो हमें यहाँ पे 6 स्क्रू भी जो इसके होते हैं, हमें वो सारे यहाँ से रिमूव कर देना दोस्तों। तो चलिए करते हैं फटाफट इसको रिमूव। तो भाई मैं ये बता रहा था ना, जब तक हम इस स्क्रू को रिमूव करते हैं तब तक आप लोग हमारे चैनल पर ना लाइक नहीं करते यार। मेन एम रखो लाइक का यार, इस पर करूँगा मैं कम से कम 100 लाइक, ठीक है। देखता हूँ यार कितना प्यार आप लोग करते हैं, लाइक 100 लाइक कम से कम यार। वैसे मैंने वीडियो में कई बार बोला, लेकिन आज शुरू में बोल रहा हूँ, कम से कम 100 लाइक दोस्तों आप लोगों ने इस वीडियो पे करने हैं, ठीक है। भाई जब इतने सब्सक्राइबर हैं तो 100 लाइक कम से कम होने तो चाहिए यार, कम से कम, ठीक है। तो भाई यहाँ पे 2 स्क्रू भी ये भी हैं, जिसको हम रिमूव कर देंगे यहाँ पे। ये देख लीजिएगा यहाँ पे दोस्तों, अपने स्क्रू खोने नहीं है, आराम से निकाल के आराम से रख देने इसमें, ठीक है। हड़बड़ाना नहीं है बिल्कुल भी, जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी है। जल्दबाजी करोगे तो शैतान का काम होता है, ठीक है। आराम से आपने तसल्ली से करना। आप 10 बार खोलोगे, 10 बार बंद करोगे तो आप प्रिंटर रिपेयर करना सीख जाओगे दोस्तों। तो देखो सर यहाँ पे खड़े हैं सामने, उनके सामने कर रहा हूँ फटाफट। अब क्या समस्या दोस्तों, चलो यहाँ से भी ऑन करके एक बार दिखा देता हूँ सर को, इनको। तो दोस्तों ये देखो यहाँ पे ऑन मैंने कर दिया, लेकिन ये साउंड आपको सुनाई नहीं दे रहा है,
लेकिन ये फिर भी अभी स्कैनर हमारा कंटिन्यू मूविंग कर रहा है, ठीक है। तो भाई ये यहाँ से जितने इसके कनेक्टर हैं, ये तुम्हारे स्क्रू हैं यहाँ, सारा कुछ हम यहाँ से इसको निकाल देंगे। तो चलिए सबसे पहले हम इसका स्क्रू खोल देते हैं। तो ये देख लीजिए यहाँ पर हमने इसका स्क्रू खोल दिया दोस्तों। यहाँ पे भाई टेक्निकल वीडियो होती है, आप लोगों को ध्यान से देखना है। जितना ध्यान से देखोगे ना उतना आपको मजा आता जाएगा वीडियो में। ये देख लीजिए नीचे वाला स्कैनर का कनेक्टर हमने हटा दिया यहाँ पे। और यहाँ पे भाई स्कैनर के अंदर जो हमारे यहाँ पे 4 स्क्रू होते हैं, ठीक है। तो चारों के चारों स्क्रू हम रिमूव कर देंगे यहाँ पे। जब रिमूव करेंगे तो हमारे यहाँ से स्कैनर बाहर निकल के आ जाएगा। तो देखते हैं कि समस्या इसी में है क्या क्या किसी और में है। तो ये भी भाई आप लोगों को इस वीडियो में देखने के लिए मिल जाएगा। और आप लोग अगर थोड़ा भी टेक्निकल है तो आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है, इसमें कहाँ से समस्या है। तो भाई ये देखो यहाँ पे हमारा ये स्कैनर यानी लेजर यूनिट्स को बोलते हैं, LSU शॉर्ट में से बोलते हैं, ठीक है। तो भाई इसको चलो हम यहाँ से ओपन करके दिखाते हैं एक बार कि ये इतना जो साउंड कर रहा था क्यों कर रहा था और कहाँ से आ रहा था साउंड। तो चलिए इसको भी देखते हैं खोल के। तो कौन सा पार्ट इसका साउंड करता है दोस्तों, ये देख लो आप लोग ध्यान से यहाँ पे। तो भाई जो यहाँ पे मोटर लगी इसकी लगी हुई है स्कैनर की, ये साउंड करे दोस्तों, ठीक है। इतना साउंड कर रही बहुत तेज तेज। तो चलिए मैंने अभी एक बार इसको खोल दिया, खोल करके इसको हल्का लगाता हूँ। लगाने के बाद दोस्तों फिर चेक करके देखता हूँ कि ये साउंड प्रॉपर यहीं से है या कहीं और से है, ठीक है। तो सर भी हमारे साथ यहीं पे हैं, खड़े हैं हमारे बैक में पीछे, सामने से देख रहे हैं। तो चलिए फटाक से हम इसके केबल को कनेक्ट करते हैं एक बार और लगाते हैं दोस्तों इसमें, ठीक है। ये देख लीजिए दोस्तों यहाँ पे हम इसकी मोटर वाली केबल भी हम इसमें अटैच कर देते हैं। ध्यान से आप लोगों ने लगाना है, जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी। कितनी बार मैं वीडियो में बताता हूँ, ठीक है, जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी भाई। तो ये देख लीजिए यहाँ पे मैंने ऐसे टेम्परेली इसको अभी फिक्स कर रहा हूँ इस पर यहाँ पे, ठीक है। तो ये देखो दोस्तों यहाँ पे अब लगा देता हूँ ऊपर इसकी केबल स्कैनर की। तो ये देख लीजिए यहाँ पे हमने स्कैनर केबल इस पर लगा दी दोस्तों, ठीक है। तो चलिए भाई अब ये रहेगी हमारे यहाँ पे जो मेन मोटर से जो हमारे यहाँ पे कनेक्ट होता है जो इसके वायर कनेक्टर, तो इसको भी हम यहाँ पे लगा देंगे दोस्तों। ये देख लीजिए ये भी मैंने यहाँ पे लगा दिया है। तो चलिए भाई अब हम इसमें लगाएंगे इसकी पावर केबल जो इसको करंट देगी, पावर देगी यानी, ठीक है। तो इसको भी हम भाई यहाँ पे लगा लेते हैं कुछ इस तरह से। भाई हमने ठोक के इसको लगा दिया है। चलिए करते हैं यहाँ से प्रिंटर ऑन। भाई प्रिंटर हमारा ऑन हो चुका है, ठीक है। अब इसमें जो भाई देखो ऊपर टॉप कवर तो हमारा है नहीं, ठीक है। कैसे पता चलेगा हमारा प्रिंटर घूम रहा नहीं। तो हम यहाँ पे एक पेचकस लेंगे या आप चाहे कपड़े ये क्या कहते हैं कागज भी ले सकते हैं, उसको यहाँ से मोड़ के इसके अंदर डाल सकते हैं दोस्तों। तो ये देखो दोस्तों यहाँ पे स्कैनर हमारा घूम रहा है लेकिन साउंड कर रहा है, ठीक है। ये ध्यान से देख लीजिएगा, अभी दिखाता हूँ आप लोगों को, ये देख लीजिएगा यहाँ पे। तो वो बीप इसमें फिर भी आ रही है बहुत तेज तेज, ठीक है, बहुत तेज तेज यानी रो रहा है। ये ठंड का सीजन आ चुका है, ये भी इसने अपना रोना धोना शुरू कर दिया दोस्तों। ये देख लीजिएगा, आप थोड़ा जूम करके मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। चलिए यहाँ से इसको मैं प्रेस करता हूँ पावर वाले बटन को इसके, ये देख लीजिएगा, ये देखो। तो दोस्तों ये अभी भी हमारा प्रॉपर ठीक नहीं हुआ, ये साउंड कर रहा है दोस्तों, ठीक है। तो भाई इसका इलाज क्या है, क्या इसका समाधान है। भाई इसका इलाज यही है कि आप चाहे तो अगर आपके पास स्कैनर मोटर पड़ी है ये वाली, तो आप इसको लगा के एक बार चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो भाई मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं यहाँ पर पूरा स्कैनर इसका चेंज कर दूंगा दोस्तों, ठीक है। क्यों चेंज करने में ही फ़ायदा है, ठीक है। कल के दिन अगर कुछ और दिक्कत जाए तो फिर सही नहीं होता है। कोई ज़्यादा महंगा भी नहीं है स्कैनर, ठीक है। तो ये देख लीजिएगा दोस्तों, ये जब घूम रहा था बड़ा तेज़ साउंड कर रहा है दोस्तों। तो ये देख लीजिएगा यहाँ पे ये वाला जो स्कैनर मोटर है इसका, इसमें ये इशू आ रहा है दोस्तों, ठीक है। ये जब घूम रहा है तो बहुत तेज़ आवाज़ कर रहा है, इतना तेज़ आवाज़ कर रहा है कि पड़ोसी उठ के बाहर आ जाते हैं, ठीक है। तो चलिए कुछ इस तरह से हमारा ये LSU इसमें दिखता है दोस्तों। ये देख लीजिएगा यहाँ पे थोड़ा मैं दिखा रहा हूँ, क्या पता है इसमें थंबनेल क्लिक कर लूँ, तो इसलिए आप लोगों को दिखा रहा हूँ थोड़ा यहाँ पर रख के इसको, ठीक है। तो चलिए अब हमें करना क्या है दोस्तों, हमें इसमें LSU चेंज कर देना है, ठीक है। अब हमारे पास मशीनें पड़ी रहती हैं काफ़ी सारी पुरानी। तो भाई यहाँ पे मैं अपना दूसरे प्रिंटर का निकाल के मैंने पहले रखा था यहाँ पे। तो चलिए इसको लगा के एक बार में हम चेक करते हैं कि इसमें भी कहीं साउंड तो नहीं है, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो वो भी हम इसमें लगा के एक बार चेक कर लेंगे
प्रॉपर तरीके से दोस्तों, ये देख लीजिएगा आप लोग यहाँ पे। तो भाई इसको भी हम यहाँ पे अभी फिट कर रहे हैं अच्छे से। तो भाई दोस्तों जब तक हम इसको फिट करते हैं, फिर दोबारा एक बार फिर से बोल रहा हूँ कि हमारे चैनल को आप, वीडियो अगर पसंद आती है तो ठीक है, तो लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों यार, क्योंकि इस वीडियो के एम रखे हमने कम से कम 100 लाइक आपने करने हैं, ठीक है। चाहे कैसे भी करो आप, लेकिन 100 लाइक या दोस्त इसमें कर दो, क्योंकि मेहनत हम करते हैं भाई, ठीक है। सपोर्ट आप करना, वीडियो हम बनाएंगे और देखेंगे आप लोग, ठीक है। तो भाई आप ये लोग हैं जो किसी को भी जीरो से हीरो यानी रंग से राजा बना सकते हैं, ठीक है। तो भाई सपोर्ट आपने करना, मेहनत हम कर रहे हैं, आप लोगों को दिखा रहे हैं, सिखा रहे हैं सब कुछ वीडियो में कि एक एक करके भाई अगर आप लोग कमेंट करें, हम कमेंट करेंगे ना, तो भाई प्रिंटर पूरा खोलना, पूरा प्रिंटर बंद करना, क्या क्या इसमें समस्या होती है, तो मैं प्रॉपर तरीके से वीडियो बनाना भी इसमें शुरू कर दूंगा दोस्तों, ठीक है। जैसे एक प्रिंटर हमारे पास होता है, उसमें क्या दिक्कत आती है, कैसे उसको खोलते हैं, फर्स्ट डे जैसे होगा हमारा, कैसे उसको खोलना है, क्या करना है, सारा कुछ अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो मैं ऐसी वीडियो आप लोगों के लिए बना के लेके आऊंगा दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे भाई देखो, मैं यहाँ से थोड़ा पावर इसके बटन को प्रेस कर रहा हूँ। अब यहाँ पे ये चेक कर रहा हूँ कि हमारे साउंड तो नहीं है इसमें, दूसरा हमने स्कैनर लगा दिया यहाँ पे, ठीक है। ये देखो दोस्तों, यहाँ पे हमारा प्रिंटर एकदम बढ़िया चल रहा है, ठीक है, कोई भी साउंड नहीं है, और इसका मतलब है कि हमारा प्रिंटर एकदम रेडी हो चुका है। तो भाई ये जो समस्या थी हमारे उस वाले स्कैनर में थी, कि जो आपको बिल्कुल सामने दिखाई दे रहा है दोस्तों, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, इतना इसमें हो गया, डायग्नोस हमने कर लिया, ये समस्या इसमें स्कैनर की थी, ठीक है। तो चलिए भाई, अब हम क्या करेंगे, जब इतना हमने कर दिया, अब हम इसमें क्या करेंगे, आप लोगों को एक प्रिंट आउट निकाल के भी दिखा देते हैं भाई, ठीक है, ताकि आप लोग ये ना बोलें कि बिना वीडियो कट किए हुए कहीं भी वीडियो पर कट नहीं मारूंगा, ना ही प्रिंटर को पूरा मैं पैक कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। ऐसे शॉर्ट में आप लोगों को एक प्रिंट आउट करके इसमें दिखा देता हूँ। तो चलिए हम यहाँ सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसकी स्कैनर केबल को कनेक्ट कर लेंगे, और यहाँ पे हमारा जो पैनल का केबल होता है इसको भी हम यहाँ से कनेक्ट कर देंगे दोस्तों। ये देख लीजिएगा, यहाँ पे मैंने कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अब दोस्तों थोड़ा मेरे को यहाँ पे थोड़ा समय लगेगा, ज़रा ज़्यादा नहीं लगेगा लेकिन हल्का सा लगेगा, क्योंकि मैंने इसमें अभी कार्टेज भी नहीं लगाई, मे भी शायद, तो उसको भी लगाने में मेरे को थोड़ी दिक्कत होगी, क्योंकि मैंने इसको प्रॉपर तरीके से पैक नहीं किया है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे थोड़ा एंजॉय करो तब तक। तो ये देखो दोस्तों, यहाँ पे मैं भी इसको लगा रहा हूँ, इसके कार्टेज को, जो कि इसका डोर लॉक नहीं है, तो उसको भी मैं यहाँ पे कागज़ लगा रहा हूँ, कागज़ लगा के एडजस्ट कर रहा हूँ, प्रॉपर तरीके से फिट कर रहा हूँ, ताकि भाई आप लोगों को दिखाने में कोई भी दिक्कत यहाँ पे ना आए दोस्तों, ठीक है। जो इसका डोर कवर का जो लॉक होता है, तो वो इस पर तो है नहीं, मैं भी इस पर कागज़ लगा के इसको प्रेस कर दूंगा, फिर उसके बाद हम इसमें लगाएंगे कार्ट्रिज, ठीक है। कांटे लगा के भाई हम आप लोगों को प्रिंट आउट करके इसमें दिखाएंगे दोस्तों। तो भाई आप लोग ना अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं यार, बहुत अच्छा लगता है जो भाई लोग अच्छे कमेंट करते हैं। आप ये भी बताना भाई, आप लोग हमारी वीडियो कहाँ कहाँ से देख रहे हैं, ठीक है, कमेंट कर रहे हैं अपना भाई, इसमें ज़रूर जगह का नाम ज़रूर बताएं, ताकि हमें और मोटिवेट हो सके हम लोग, ठीक है। अगर हम वीडियो में कहीं भी कोई दिक्कत होती है तो आप हमें सुझाव कमेंट में बता सकते हैं दोस्तों। तो भाई देखो, यहाँ पे ये हमने प्रॉपर तरीके से लगा दिया, डिस्प्ले हमारे प्रिंटर में एकदम अच्छे तरीके से यहाँ पे आ चुके हैं दोस्तों। अब बारी है इसमें कार्टेज लगाने की, ठीक है, हमने पहले कार्टेज नहीं लगाई, अब उसके लिए भाई हमें उठाना पड़ेगा, हल्का सा कुछ जुगाड़ करना पड़ेगा हल्के से। ये देख लीजिएगा, यहाँ से मैं उठाऊंगा, क्योंकि मैंने प्रॉपर तरीके से मशीन को अभी पैक नहीं किया दोस्तों यहाँ पे, तो थोड़ा समय लग रहा है, उसके लिए हम माफ़ी चाहते हैं आप लोगों से, ठीक है। क्योंकि अगर पूरा मैं पैक करके दिखाऊं, सब कुछ करके दिखाऊं, तो वीडियो पता है क्या हो जाता है, हमारी बहुत लंबी हो जाती है, क्योंकि टेक्निकल में आप लोगों को पता ही है भाई, वीडियो बनाना शुरू कर देता है तो हमारी वीडियो कम से कम तुम्हारी 30 मिनट 40 मिनट 50 मिनट तक हमारी पहुंच जाती है। तो हम नहीं चाहते कि इतनी लंबी लंबी वीडियो बनाएं। अगर भाई आप लोग अगर कमेंट करते हैं लंबी वीडियो बनाओ, प्रॉपर तरीके से दिखाओ, तो हम भी वो भी बनाना शुरू कर देंगे दोस्तों, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि शॉर्ट शॉर्ट में आप लोगों को दिखा लूँ, लेकिन आप ऐसे सीख नहीं पाओगे। अगर आप लोग अच्छे कमेंट करेंगे भाई, पूरी अगर वीडियो आपने देखनी है कैसे एक एक चीज़ को कैसे खोलते हैं, अगर आप कमेंट करेंगे इसमें, तो वो भी हम प्रॉपर तरीके से बनाना शुरू
कर देंगे दोस्तों, ठीक है। तो ये भाई यहाँ पे हम लगा दिया हमने कार्ट्रिजेस का, कार्ट्रिज हमारे यहाँ पे प्रॉपर तरीके से दोस्तों लग चुका है, ठीक है। ये देख लीजिएगा। अब बस अब बारी है, यानी अब इंतजार है हमारा किस चीज़ का, प्रिंटर से प्रिंट आउट बाहर निकलने का दोस्तों। तो ये देखो दोस्तों यहाँ पे, अब हम यहाँ से इसका पेपर निकाल देते हैं एक भाई, क्योंकि पेपर हमारे पास ख़त्म हो गए, ठीक है। ये क्लाइंट को मैंने बोला था वहीं से लेके आना, वो वहीं से लेके आए थे दोस्तों। तो ठीक है भाई, जब भी कोई क्लाइंट आता है तो 2 4 पेपर प्रिंटर के अंदर पड़े रहते हैं, तो काम आ जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे जो दोनों बटन है ना इस पैनल के, लेफ्ट और राइट वाला, ये वाला और ये वाला, इन दोनों को हम एक साथ जैसे प्रेस करेंगे तो हमारा जो एक साथ डेमो पेज जो होता है वो निकल के हमारा बाहर आ जाता है दोस्तों। देख लीजिएगा, यहाँ पर मैंने प्रेस कर दिया और ये गया हमारा पेपर अंदर और यहाँ से प्रिंट होके बाहर आ रहा है, ठीक है। ये देख लीजिएगा, अब कुछ इस तरह से प्रिंट आउट यहाँ पर होके निकल चुका बाहर। अब आप लोग देख रहे होंगे भाई इसमें ये समस्या क्यों आ रही है, ठीक है। ये आप लोगों को ये डाउट होगा कि ये कहीं कुछ और दिक्कत नहीं है। भाई ये दिक्कत पता है किस चीज़ की है, वही मैं आप लोगों को बताऊंगा। चलिए थोड़ा इसको ऊपर खोल देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने टेम्परेरी जुगाड़ कर रखा है सारा, इसके कार्टेज लीवर हो गया, इसके लॉक हो गए, फ्यूचर लॉक, इन दोनों को ऊपर करके अब एक कार्टेज में बाहर निकाल देता हूँ दोस्तों, ठीक है। जो इसमें कालापन जो आ रहा था ना, तो भाई वो इस कार्टेज से आ रहा है, ठीक है। क्योंकि इसमें इसकी डॉक्टर ब्लेड और वाइफर ब्लेड दोनों इसमें खराब है इसकी, तो इसलिए वो यहाँ पे जो ये दिक्कत आ रही है यहाँ से आ रही है, ठीक है। अगर आप इस पे भी वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं ज़रूर आपके लिए दोस्तों एक वीडियो इस पे बनाऊंगा, आप कमेंट जरूर कर देना, ठीक है। हमारा प्रिंटर ओके हो गया एकदम रेडी कंडीशन में, ठीक है। अब हम जाके इसको प्रिंट कर सकते हैं। तो भाई अगर आप लोगों को हमारी वीडियो भाई पसंद आई, ठीक है, लाइक करना, वीडियो को सब्सक्राइब करना चैनल को। तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार, जय हिंद, स्वस्थ रहो और मस्त रहो, चाहे आप कहीं भी रहो दोस्तों, ठीक है। बाय।